खांसी की दवा के तौर पर इस्तेमाल होने वाले सिरप कोल्ड्रफ से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा के परसिया में 10 बच्चों की मौत के मामले में पुलिस ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया। ये वाकया उस वक्त सामने आया जब खांसी के सिरप कोल्ड ड्रिप पीने के बाद बच्चों की मौत हुई। इस मामले में श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स और डॉक्टर सोनी पर गैर कानूनी तौर पर सिरप देने का इल्जाम है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज कर दिया है और मुलजिमीन के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई करने के अज़्म का इजहार किया। डॉक्टर सोनी पर ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक एक्ट्स की मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है।